एक गलती जो शायद आप भी कर सकते हो। खांसी होता है, आप मेडिकल स्टोर पे जाते हो और कोई सा भी कफ सिरप उठा के ले आते हो। लेकिन खांसी मेनली दो टाइप्स के होते हैं, ड्राई कफ एंड वेट कफ। ड्राई कफ का मतलब है सिर्फ खांसी, इसमें बलगम नहीं बनते हैं। और वेट कफ का मतलब है खांसी के साथ बलगम भी बनना। ड्राई कफ में ड्राई कफ सिरप लेना चाहिए, ये खांसी को सप्रेस करता है और आपको इंस्टेंट रिलीफ मिलता है। वेट कफ में वेट कफ सिरप लेना चाहिए, ये बलगम को डाइल्यूट करता है और उसको बॉडी से बाहर करने में हेल्प करता है। अगर गलती से ड्राई कफ में वेट सिरप ले लिए तो बलगम बनेगा, और इससे भी डेंजरस ये है वेट कफ में अगर ड्राई कफ सिरप लोगे तो बलगम जम जाएगा, जिससे आपके बॉडी को और भी नुकसान हो सकते हैं। इसलिए कफ सिरप लेते टाइम इस चीज का ध्यान जरूर रखना और मुझे फॉलो करना मत भूलना। वीडियो को सेव कर लो और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करो।